वाह, कितनी सारी गाड़ियां खड़ी हैं यहाँ पे यार। ये तो जंगल में खड़ी हैं। ये देखो यार, यहाँ पे ट्रैक्टर भी खड़ा है यार। देखो कितनी सारी गाड़ियां। वाह, कितनी यार गाड़ियां यहाँ पे खड़ी हुई हैं। ओ, उधर भी गाड़ियां हैं। वाह, ये क्या कर रही हैं? ये देखो कितनी सारी कार्स खड़ी हैं यार। ये कौन लेने आए? अरे ये तो फैक्ट्री में है यार, यहाँ पे बेची भी जाती हैं। चलो सबसे पहले देखते हैं इस ट्रैक्टर को। वाह, कितना प्यारा ट्रैक्टर है। वाह, इसको ऑटो को भी लेना पड़ेगा। वाह, ये ग्रीन वाली कार कितनी प्यारी है। मम्मी मुझे भी चाहिए, मम्मी मुझे भी चाहिए। वाह, कितनी प्यारी कार है ये वाली। वाह, कितनी सारी कार्स हैं। वाह, ये नीली वाली कार कितनी प्यारी लग रही। वाह, छोटे छोटे घर भी हैं। वाह मम्मी, ये कितने प्यारे घर हैं देखो। वाह, ये देखो मुझे चाहिए ये काली वाली कार देखो। वाह, और ये ऑरेंज, और ये देखो रेल कितनी प्यारी खड़ी हुई है। वाह, मुझे चाहिए। और पापा का स्कूटर यहाँ पे खड़ा हुआ है, खचाड़ा। अरे यहाँ पे जेसीबी भी है। वाह, कितनी प्यारी जेसीबी है। मम्मी देखो कितनी प्यारी जेसीबी। वाह, मजा आ गया। पापा मुझे वाली चाहिए, चलो दिलाते हैं। और ये देखो कितने प्यारे घर हैं। अरे यार, कितने प्यारे घर हैं। पापा मुझे ये सब चाहिए। देखो कितनी सारी गाड़ियां हैं, मुझे दिलाओ। बेटा कोई बात नहीं, चलो आपको दिलाते हैं। तो चलो पापा, वहाँ पे देखो ये वाली कार भी खरीद लेना आप। देखो कितनी बड़ी बड़ी कार्स हैं। वाह, इधर भी कितनी प्यारी कार्स हैं पापा। अरे यहाँ पे भी, अरे ये ट्रैक्टर भी है क्या? अरे देखो जीप। पहले देखो ये, रे कितना बड़ा ट्रक। वाह, कितना बड़ा ट्रक है। अरे कितना प्यारा ट्रक है। अरे ये जीप भी मुझे पहले ये वाली जीप चाहिए, उसके बाद मैं वो वाली गाड़ी खरीदूंगा। ट्रक भी ले चलो। चलो ये सब खरीद लेते हैं। चलो फटाफट ये खरीद लेते हैं बच्चों। चलो ये खरीद लेते हैं, उसके बाद वो वाली कार्स खरीदेंगे। चलो चलो, सबसे पहले स्कूटर लेकर चलते हैं। चलो चलो चलो, ए ट्रक तू भी आ जा पीछे से। चल चल पीछे से आ जा। चलो चलो चलो, लेकर चलते हैं ट्रक। आ जा, चल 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 चल, जल्दी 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 चल, सारी गाड़ियां खरीदेंगे। वाह, ये देखो ट्रक भी आ रहा है। चलो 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 चलो, ये देखो यहाँ वाली सारी गाड़ियाँ आज हम खरीद के लेकर चलेंगे। वाह, कितनी सारी गाड़ियाँ हैं। वाह, यहाँ पे देखो। चलो इसको साइड में लगा देते हैं। ट्रक तो पीछे चल। चल ट्रक पीछे चल, इसको यहाँ पे लगा देते हैं। लाओ ट्रक मोड़ो, लाओ। ये देखो ट्रक लेकर चलते हैं। सारी गाड़ियाँ आज खरीदेंगे बेटा, सारी गाड़ियाँ आज खरीद लेंगे। वाह पापा बहुत अच्छे। चलो ये वाली गाड़ियाँ पहले खरीदते हैं सबसे पहले। वाह, आज ये सारी गाड़ियाँ हम ले लेंगे बेटा। देखो खुश है ना, देखो कितनी सारी गाड़ियाँ हैं। आज सारी गाड़ियाँ और ये छोटे छोटे घर हम लेकर चलेंगे अपने वहाँ। चलो सबसे पहले लाते हैं इस छोटे वाले घर को। वाह देखो, जिसको रख लेते हैं, उसके बाद इसको, ये वाला घर। वाह वाह, देखो कितने सारे घर हैं यहाँ पे, तो बहुत सारे घर। ये वाले घर भी ले लेते हैं, इसको भी चाहिए। चलो इसको भी ले लेते हैं, ये वाले घर। वाह, कितने प्यारे से हैं। ये देखो, अब ये वाले घर यहाँ पर भी हैं, इनको भी उठा लेते हैं। चलो आज मैं बच्चों सबको दिलाऊंगा ये वाले घर। वाह, ये वाले हो गए हैं। चलो लेकर चलते हैं, उसके बाद लेने आएंगी ये वाली कार्स। अरे यार, लेकर चलते हैं, कितना बड़ा वजन हो गया। चलो ये वाला ट्रक लेकर चलते हैं। वाह वाह वाह, ये देखो पूरा भर गया है। चलो लेकर चलते हैं, ये सब रख कर आते हैं इनके घर पर। वाह, कितना प्यारा चल रहा है। वाह वाह, ये देखो कितनी सारी गाड़ियाँ आ गई हैं। यहाँ पे लगा देते हैं इसको। वाह, सब सारी गाड़ियाँ आ गई, इसको यहीं पे डाल देते हैं। चलो ये गिर गए हैं सारे आपके घर, अब लेकर आएंगे वो वाली गाड़ियाँ। चलो ये देखो गाड़ियाँ हो गई हैं, यहाँ भी हैं, ये इसको यहाँ डाल देते हैं और वो वाली कार्स लेकर चलते हैं। चलो चलो, वाह कितना प्यारा है। चलो लेकर, वाह फिर से ट्रक आ गया है यहाँ पे। सारी गाड़ियाँ आपकी, ये वाली छोटी छोटी गाड़ियाँ रखेंगे। वाह, ये वाली सारी गाड़ियाँ रख लेते हैं। वाह, ये वाइट वाली भी मेरे को चाहिए। वाह, ये देखो, उसके बाद ये देखो, ये देखो ये वाली, और ये देखो, और इसको ब्लैक वाली को भी रख लेते हैं। वाह, कितनी ढेर सारी गाड़ियाँ हो गई हैं, ये भी रखेंगे। वाह, कितनी सारी गाड़ियाँ। वाह, अब ये वाली 2 रखेंगे, ये वाली चाहिए। वाह, अरे यार जगह कम पड़ गई है, चलो दूसरी लेकर चलते हैं। देखो कितनी सारी गाड़ियाँ, अभी सब लेकर चलेंगे।
तो चलो इसको भी लेकर चलते हैं। वाह, चलो लेकर चलते हैं, डाल के आते हैं वहाँ पर। वाह, हमारे घर पर आ चुकी हैं, देखो कार्स। ओ वाह, इस पुल पे आ चुकी हैं। वाह, कितनी प्यारी कार्स हैं, ये देखो। और इसको उतार देते हैं। वाह वाह, देखो सारी गाड़ियाँ निकल चुकी। फिर लेने चलते हैं वहाँ पर। चलो, ये देखो ट्रक आ गया है, इनकी बारी है। चलो उठा के रखते हैं इसको। सबसे पहले इस जेसीबी को रख लेते हैं। वाह, उसके बाद ये वाली रेल रख लेते हैं। सारी गाड़ियाँ उठा ले चलेंगे। ये देखो रेल, अरे ये भी आ गया है, इसको भी रख लेते हैं। वाह, उसको बाद ये वाला भी रख लेते हैं। चलो जल्दी से इसको भी रख लिया। अब फिर लेकर चलते हैं। देखो कितनी सारी गाड़ियाँ हो गई हैं। चलो चलो चलो, टुक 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 टुक। वाह, आ चुकी हैं गाड़ियाँ। ये देखो कितनी सारी गिर गई हैं। ये देखो कितनी सारी गाड़ियाँ हो चुकी हैं हमारे पास। वाह, चलो बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय। चैनल